अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अदरीस और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल व्हील्स ऑफ जापान। ये जो मेरे पीछे आप गाड़ी देख रहे हैं ये वॉल्वो की गाड़ी है। इस गाड़ी का नाम है 1800E 1800E इस गाड़ी का नाम है। आज इसके बारे में हम आपको बताएंगे, इसका मॉडल ईयर क्या है और ये जापान में कब इंपोर्ट हुई, ये सब कुछ आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं। आप हमारे साथ रहें। तो जी दोस्तों, ये है इसकी फ्रंट लुक। पुराने स्टाइल की पुरानी लाइटें जो इसको बहुत ही खूबसूरत बना रही हैं, और क्रोम और प्लास्टिक मिक्स ग्रिल लगी हुई है इसके सामने। बम्पर भी इसका क्रोम का ही है। ये इसकी साइड प्रोफाइल जो इंतहाई खूबसूरत है। साइड व्यू मिरर भी क्रोम है, डोर हैंडल भी, और उसके पीछे एक और क्रोम की पट्टी बहुत ही खूबसूरत इसको लुक दे रही है। अगर बैक की बात करें तो वही पुराने स्टाइल की छोटी छोटी लाइटें हैं और जो इसको बहुत ही खूबसूरत बना रही हैं। पीछे भी क्रोम बम्पर है। ये इसकी लेफ्ट साइड। तो जी दोस्तों, अब इसके अंदर से देखते हैं, इंटीरियर चेक करते हैं इसका। ये इसका क्लासिक मीटर, ये स्पीडोमीटर है, एक ऑयल टेम्परेचर, एक वाटर टेम्परेचर, और तीसरा मीटर जो है वो आरपीएम का लगा हुआ है। और उसके बाद फ्यूल टैंक, उसकी इंडिकेशन है। उसके साथ जो है वो ऑयल प्रेशर, और फिर उसके साथ क्लॉक, फिर उसके आगे रेडियो लगा हुआ है। इसकी बहुत ही खूबसूरत लुक आ रही है। तो जी दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। अगर इसके अलावा कोई आप गाड़ी देखना चाहते हैं तो वो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएं, उस गाड़ी का भी आपको रिव्यू दिखाया जाएगा। और वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़।